पुराना ब्रह्मपुर निकटस्थ जगबंधुसाही और हरिडाखंडी अंचल में लगाण वर्षा जो अंचलवासी बहु असुविधार सम्मुखीन होती। महानगर निगम पक्षर एपरी अंचल जबरदखल औषध करजाबत अंचल माटी कड़ाई ना फल यार आखपाखे रोता साई बासिंदा मैंने बहु असुविधार सम्मुखीन होती। विशेषकर एपरी वर्षा जो घरे घरे पानी पशि जाइए तेणु यार प्रतिवाद स्वरूप अंचलवासी रास्ता पर पत्थर रखी अवरोध करते। दीर्घ समय धरी रास्ता अवरोध पर बड़बजार थाना पुलिस पहुंची अंचलवासी बुझासुझा करने सह ए दिगरे निगम कर्तृपक्ष पदक्षेप ग्रहण करेंगे प्रतिश्रुति मिली। तेणु तुरंत निगम कर्तृपक्ष ए दिगरे सठिक पदक्षेप ग्रहण कर रास्तार पड़ रही माटी काढ़ा जरूरी हो पड़ी। भांगे 15 दिन पूर्व